أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آج جو ہمارے ٹاپکس ہیں اس میں ہم پڑھیں گے انشاءاللہ ریگریشن، کانفیڈنس انٹرول، سینٹرل ٹینڈنسی، مین، میڈین اینڈ موڈ، اور اس کے بعد انشاءاللہ لاسٹ جو ہمارے ٹاپک ہوں گے وہ ہوں گے انووا، انکووا، مینووا اینڈ مینکووا. ٹھیک ہے، تو انشاءاللہ ہم آج کوشش کریں گے کہ یہ سارے کور کر لیں. ٹھیک ہے، نیکسٹ. اچھا جی، ریگریشن پہلے بھی میں نے تھوڑا آپ لوگوں کو ایکسپلین کیا تھا. پہلے ہم کرتے ہیں فار ایگزامپل، ایک ہمارے پاس ہے انڈیپینڈنٹ ویریبل اور ایک ہے ڈیپینڈنٹ ویریبل. ٹھیک ہے، انڈیپینڈنٹ ویریبل جو ہے اسپیسیفکلی وہ کاز ہے، اور جو ڈیپینڈنٹ ویریبل ہے وہ افیکٹ ہے. ٹھیک ہے، تو ابھی انڈیپینڈنٹ اور ڈیپینڈنٹ ویریبل کے درمیان جو افیکٹ ہے وہ ہم شو کرتے ہیں، یا اس کو نون کرنے کے لیے، معلوم کرنے کے لیے ہم کو ریلیشنل انالیسز یوز کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اچھا جب کو ریلیشن ہم یوز کرتے ہیں تو اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ آیا یہاں پر جو اثر ہے، جو افیکٹ ہے وہ موجود ہے کہ نہیں ہے. ابھی کو ریلیشن سے ہمیں پتہ چلا کہ چیز یہاں پر اثر جو ہے وہ موجود ہے. تو جب موجود ہے تو اس کے آگے جا کے ہم نے پھر ریگریشن یوز کرنی ہے. ٹھیک ہے، ریگریشن ہمیں یہ بتائے گا کہ یہ اثر جو موجود ہے یہ کتنا ہے، اس کی انٹینسٹی کتنی ہے. ٹھیک ہے، اور یہ لینئر ہے کہ نہیں، لاجسٹک ہے. ٹھیک ہے، اچھا ریگریشن اٹ از اے میتھڈ آف اسٹیٹسٹکس ویئر دا ریلیشن شپس آف ون ڈیپینڈنٹ اینڈ انڈیپینڈنٹ ویریبل آر اسٹڈیڈ. ٹھیک ہے، یہی سیم ڈیفینیشن کو ریلیشن کا بھی ہے، لیکن اس میں ہم جسٹ پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں کہ آیا یہ جو افیکٹ ہے وہ ہے کہ نہیں ہے. لیکن ریگریشن میں ہم اس کی انٹینسٹی اور اماؤنٹ کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اچھا ریگریشن جو ہے اسپیسیفکلی یہ ڈیپینڈنٹ اور انڈیپینڈنٹ ویریبل کے درمیان ریلیشن شپ کو ظاہر کرنے کا نام کیا ہے، ریگریشن ہے. ٹھیک ہے، اچھا ایک ہے ہمارے پاس لینئر ریگریشن اور ایک ہے لاجسٹک ریگریشن. لینئر ریگریشن کا مطلب یہی ہے کہ جو ڈیپینڈنٹ ویریبل ہے اور جو انڈیپینڈنٹ ویریبل ہے، اگر دونوں کے درمیان جب ہم ایک گراف پلاٹ کریں یا ایک گراف ڈرا کریں اور وہ جو ہمارے پاس لائن آ رہا ہے وہ بالکل اسٹریٹ آ رہا ہو، دس از کالڈ لینئر ریگریشن. میں نے آپ لوگ کو کروی لینئر بھی پڑھایا تھا. کروی لینئر کا مطلب یہ ہے کہ فار ایگزامپل انکریز ہوتے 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 ابروپلی وہ ڈیکریز ہونا شروع ہو جائے، یا ڈیکریز ہوتے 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 ابروپلی وہ انکریز ہونا شروع ہو جائے، جس طرح ایک سلوپ آتا ہے کسی بھی لائن میں. لیکن لینئر ریگریشن کا مطلب یہی ہے کہ ایک ایسا ریگریشن، ایک ایسا ریلیشن شپ جس میں ڈیپینڈنٹ اور انڈیپینڈنٹ ویریبل جو ہے وہ بالکل اسٹریٹ لائن ہی دے رہے ہو، تو اس کو ہم لینئر ریگریشن کہتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ لوگ دیکھ رہے ہو اسی پکچر میں ایک ایکس ایکسس ہے اور ایک وائی ایکسس ہے. ٹھیک ہے، اچھا ایکس ایکسس اور وائی ایکسس میں دو، ایک ڈیپینڈنٹ اور ایک انڈیپینڈنٹ ویریبل ہے. تو اس کے اندر جو لائن گیا ہوا ہے، اسپیسیفکلی جو لائن ڈرا ہوا ہے، پلاٹڈ ہوا ہے، وہ بالکل ہی اسٹریٹ ہے. تو دس از لینئر ریگریشن. اگر یہ اسٹریٹ نہ ہوتا تو پھر وہ کروی لینئر لائن ہوتا، کروی لینئر ریگریشن ہوتا. لیکن اکثر اس طرح ہوتا ہے کہ ایک انڈیپینڈنٹ ویریبل کے اگینسٹ دو ڈیپینڈنٹ ویریبل ہوتے ہیں. فار ایگزامپل ہم ایک چیز کو کنٹرول کرتے ہیں تو اس کا جو اثر ہے وہ دو چیزوں پہ آتا ہے. فار ایگزامپل ہم نے ڈسپلن کنٹرول کیا، ڈسپلن جو ہے ہمارے پاس انڈیپینڈنٹ ویریبل ہے، اس کو ہم نے کنٹرول کیا اور اس کا اثر ہم دیکھنا چاہتے ہیں ڈیپینڈنٹ ویریبل کے اوپر. ڈیپینڈنٹ ویریبل میں ہمارے پاس فار ایگزامپل ہم نے ڈسپلن کنٹرول کیا تو کلاس کی جو مینجمنٹ تھی وہ بھی ٹھیک ہو گئی، لرننگ جو تھی وہ بھی انہینس ہو گئی. ٹھیک ہے، تو مطلب یہ کہ یہاں پر تو ٹھیک ہے، ڈیپینڈنٹ ویریبل تو انڈیپینڈنٹ ویریبل تو ایک ہے، لیکن ڈیپینڈنٹ ویریبل جو آ رہے ہیں وہ کیٹاگوریکل آ رہے ہیں، مطلب دو آ رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو پھر وہ ہم اسی طرح اسٹریٹ لائن میں نہیں جا سکتے، وہ دو لائن جائیں گے. ٹھیک ہے، تو مین کے لینئر ریگریشن وہ ہوتا ہے جس میں ایک لینئر فارم میں یا ایک لینئر شکل میں ہم ڈرا کرتے ہیں لائن کو، دس از لینئر ریگریشن. ٹھیک ہے، لینئر ریگریشن آلسو کالڈ بائی ویریٹ ریگریشن. یہ دیکھیے آپ، یہ نام بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ لینئر ریگریشن کو بائی ویریٹ ریگریشن بھی کہتے ہیں، اسی لیے کہ یہاں پر صرف دو، بائی مین دو، صرف دو ویریشن ہوتے ہیں، ایک ڈیپینڈنٹ اور ایک انڈیپینڈنٹ. اگر اس کے درمیان تیسرا بھی آ جائے گروپ فارم میں، میں نے جس طرح آپ لوگوں کو ایکسپلین کیا کہ فار ایگزامپل اگر جو ڈیپینڈنٹ ویریبل ہے وہ دو آ گئے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر وہ ملٹی ویریٹ ہو گئے، پھر وہ بائی ویریٹ نہیں ہوں گے. ٹھیک ہے، تو آلسو کال بائی ویریٹ ریگریشن ون ا لینئر
मॉडल अ लाइन इज ऑब्टेनिंग फ्रॉम रिलेशनशिप्स ऑफ वेरिएबल। अगर एक लाइन वेरिएबल से हमें हासिल हो रहा है स्ट्रेट लाइन, एट मीन कि दिस इज लीनियर रिग्रेशन। ठीक है। अच्छा, लॉजिस्टिक रिग्रेशन जो है आल्सो कॉल्ड मल्टी वेरिएट रिग्रेशन एंड इट इज यूज्ड व्हेन द आउटपुट इज कैटेगोरिकल। आउटपुट क्या है? डिपेंडेंट वेरिएबल ही है ना। आउटपुट क्या है हमारे पास? वही वेरिएबल है जो कि इफेक्ट है, इफेक्ट काज है, सॉरी इफेक्ट है। आउटपुट हमारे पास इफेक्ट है और इंडिपेंडेंट वेरिएबल जो है वो हमारे पास काज है। ठीक है। तो जो डिपेंडेंट वेरिएबल है जिसका जिसके ऊपर हमने असर देखना है, तो वो हमारे पास अगर क्या हो, कैटागोरिकल हो। कैटागोरिकल ये होती है कि उसमें दो चीजें मतलब आती है, जिस तरह हम कहते हैं मेल एंड फीमेल। ठीक है। तो ये कैटागोरिकल वेरिएबल भी है और मैंने आप लोगों को एक ऑब्जेक्टिव में भी दिया था, तो ये एक कैटागोरिकल भी हम इसको कह सकते हैं और नॉमिनल स्केल भी हम इसको कह सकते हैं। ठीक है। अच्छा, किसी का कोई क्वेश्चन कंफ्यूजन तो नहीं है यहाँ तक? ओके, नेक्स्ट। ओके, कॉन्फिडेंस लेवल जो है, कॉन्फिडेंस लेवल क्या है? देखो, कॉन्फिडेंस मतलब यह है कि एक बंदा कितना कॉन्फिडेंट है, कितना पुरइतमाद है। ठीक है। कॉन्फिडेंस का मतलब यही है कि जब आप रिसर्च करते हो, तो रिसर्च के अंदर जब आप रिस्पोंडेंट की तरफ जाते हो, तो अपने जहन में सीट करते हो कि मैं इतना कॉन्फिडेंट हूँ, मैं इतना कॉन्फिडेंट हूँ। या फॉर एग्जाम्पल, आपने 30 बंदों को सिलेक्ट करना है और वहां पर जाके आपने 25 बंदों के इंटरव्यू किए, तो इसका मतलब ये है कि आपका जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो 25 है 30 में से। ठीक है। इसी तरह कॉन्फिडेंस लेवल को हम जब परसेंटेज में जाहिर करते हैं, तो ज्यादातर 95% कॉन्फिडेंस लेवल जो है वो एक्सेप्टेबल है। ठीक है। इसके आगे मतलब ये है कि 5% हम गलती कर सकते हैं, 5% गलती जो है वो अलाउड है रिसर्च में। ठीक है। अगर 90% कॉन्फिडेंस लेवल आपने वहां पर शो किया कि कॉन्फिडेंस लेवल जो था वो 90% था, तो उसकी जो रिसर्च की रिलायबिलिटी और वैलिडिटी है उस पर थोड़ा फिर असर पड़ता है, क्योंकि जो रिसर्चर होता है या जो सुपरवाइजर होता है वो कहता है कि यहाँ पर चूंकि कॉन्फिडेंस लेवल लो है, दैट्स वाई ये जो स्टडी की गई है ये इतनी वैलिड नहीं है। क्योंकि जहां पर रिस्पोंडेंट ज्यादा होंगे, जहां पर हम ज्यादा रिस्पोंडेंट लेंगे, तो उसकी जनरलाइजेशन जो होगी वो बहुत ज्यादा वैलिड होगी एज कम्पेयर टू लेस जनरलाइजेशन। ठीक है। तो कॉन्फिडेंस लेवल जो है स्पेसिफिकली हाउ अ रिसर्चर इज कॉन्फिडेंट टू ऑब्टेन डेटा फ्रॉम रिस्पोंडेंट। ठीक है। इजी है। जो हम रिस्पोंडेंट से डेटा लेते हैं तो हम कितने कॉन्फिडेंट होते हैं उसको हम कॉन्फिडेंट कॉन्फिडेंस लेवल कहते हैं। ठीक है। जिस तरह एग्जांपल दिया गया है कि 95% कॉन्फिडेंस लेवल, यू हैव ओनली 5% टू बी रॉन्ग, मतलब आपके पास सिर्फ 5% चांस है कि आप गलत भी हो सकते हो। अगर 5% आप ना भी पहुंचो रिस्पॉन्डेंट तक, तो आपका जो डेटा है वो कंप्लीट हो जाता है। ठीक है। कॉन्फिडेंस लेवल का मतलब यही है। ठीक है। अच्छा, एनोवा, आगे हम जाते हैं। एनोवा भी रिग्रेशन की तरह ही है, कि जिस तरह हम रिग्रेशन करते हैं, लेकिन इनोवा जो है ये स्टैटिस्टिक में यूज होता है। इट्स अ टेस्ट। ठीक है। ये स्टैटिस्टिक में यूज होता है स्पेसिफिकली, और हम जो जितने भी रिसर्चेस करते हैं तो ज्यादातर एनोवा ही यूज करते हैं। एनकोवा, मिनोवा और मेनकोवा जो है ये स्पेसिफिकली हाई लेवल पे स्टडी पे ज्यादातर यूज होता है। एनोवा जो है एनालिसिस ऑफ वेरियंस। वेरियंस किसे कहते हैं? वेरियंस मीन के जो डेटा है वो एक दूसरे से कितना दूर या कितना नजदीक है। ठीक है। इसको हम वेरियंस कहते हैं कि स्टडी में या डेटा में कितना वेरियंस है। ठीक है। मतलब कितना दूर है एक दूसरे से, तो इसको हम वेरियंस के लिए भी यूज कर सकते हैं। एनोवा हम स्पेसिफिकली एनालिसिस ऑफ वेरियंस है। इट इज यूज्ड व्हेन देयर इज ओनली वन इंडिपेंडेंट एंड वन डिपेंडेंट वेरिएबल। देखो डायग्राम में एक इंडिपेंडेंट वेरिएबल और एक डिपेंडेंट वेरिएबल है, तो उसी जगह पर हम एनोवा ही यूज करेंगे। ठीक है। नेक्स्ट कर लीजिएगा। अच्छा, मेनोवा है। देखो, एनोवा के बाद मेनोवा है। मेनोवा मतलब मीन मल्टीपल। ठीक है। मल्टी एनालिसिस ऑफ वेरियंस इसको कहते हैं, यूज्ड व्हेन देयर इज मेनी डिपेंडेंट वेरिएबल। देखो, इंडिपेंडेंट वेरिएबल एक है, जिस तरह मैंने आप लोगों को एग्जांपल दिया कि अगर हमने डिसिप्लिन पे स्टडी करनी चाहिए, डिसिप्लिन को हमने कंट्रोल किया, हमने उसको एज इंडिपेंडेंट वेरिएबल की तौर पर लिया, तो हमारे पास दो डिपेंडेंट वेरिएबल जो है उस पर असर शुरू हुआ। एक तो क्लास की जो लर्निंग थी वो इम्प्रूव हो गई, और सेकंड क्लास की जो मैनेजमेंट थी वो भी ठीक हो गई। ठीक है। तो मतलब यही कि जहां पर दो डिपेंडेंट वेरिएबल होंगे और एक इंडिपेंडेंट वेरिएबल होगा, वहां पर मेनोवा हम यूज करेंगे, मल्टी। ठीक है। यहाँ पर मल्टी का वर्ड यूज हुआ है। ठीक है। अच्छा, एनकोवा।
अगर आप लोग वर्ड को देखो कोआ, ये सी ओ जो लिखा गया है इसको कहते हैं कोवेरियंस। कोवेरियंस स्पेसिफिकली वो वेरिएबल होता है, देखो कोवेरियंस वेरिएबल होता है, अगेन आई एम रिपीटिंग कि कोवेरियंस वो वेरिएबल होता है जो कि डिपेंडेंट या इनडिपेंडेंट वेरिएबल पे डायरेक्टली असरअंदाज होता है, मतलब आप उसको स्टडी नहीं करते, बस आके उसी पे ही असरअंदाज होता है। फॉर एग्जाम्पल हम ये कहे कि स्टूडेंट की हमने होमवर्क देने देना है स्टूडेंट को, ठीक है, तो उसका जो असर है वो स्टूडेंट की लर्निंग पे क्या है, ठीक है। तो ठीक है, जब स्टूडेंट आ गए तो आप लोगों ने चेक किया कि कुछ ऐसे स्टूडेंट है जो होमवर्क नहीं भी करते लेकिन स्टिल उनकी जो लर्निंग है वो औरों से बेहतर है। तो मतलब ये है कि कुछ और फैक्टर इस तरह है, कुछ और वेरिएबल इस तरह है जो कि उसको डायरेक्टली इफेक्ट कर रहा है, उसकी जो लर्निंग है उसको इफेक्ट कर रहा है, ठीक है। तो कोवेरिएंट इंडिपेंडेंट वेरिएबल और एक इंडिपेंडेंट, देखो यहाँ पर दो इंडिपेंडेंट वेरिएबल हो गए, एक कोवेरिएंट इंडिपेंडेंट वेरिएबल होगा, वही वही होगा जो कि इंडिपेंडेंट वेरिएबल को डायरेक्टली असरअंदाज कर रहा है, और इसका जो असर है वो डिपेंडेंट वेरिएबल पे होगा। जिस तरह मैंने आप लोगों को कहा कि फॉर एग्जाम्पल एक इंडिपेंडेंट वेरिएबल ये है कि आपने होमवर्क दे दिया स्टूडेंट को और आप ये चेक करना चाहते हो इसके अगेंस्ट डिपेंडेंट में कि इसकी जो लर्निंग है स्टूडेंट की आया वो इम्प्रूव हो रही है कि नहीं। तो किसी ने इस तरह के स्टूडेंट भी थे जिन्होंने मतलब होमवर्क भी नहीं किया और स्टिल दे और इंटेलिजेंट, उनसे भी ज्यादा इंटेलिजेंट है जिन्होंने काम किया था। तो आपको पता चला कि कुछ और भी इस तरह के फैक्टर है, जिस तरह नेचुरल फैक्टर है या जिस तरह के अलावा, तो मतलब ये कि वो जो ट्यूशन है वो कोवेरिएंट इंडिपेंडेंट है। तो जब ये दो इंडिपेंडेंट आ जाते हैं और इसको हम अगेंस्ट वन डिपेंडेंट वेरिएबल स्टडी करते हैं, तो इसी केस के लिए हम जो यूज करेंगे इसके लिए हम एनकोवा यूज करेंगे, ठीक है। समझ लग गई, कोई कंफ्यूजन तो नहीं है यहाँ तक? चलो ठीक है, अच्छा, ओके। प्रीवियस प्रीवियस स्लाइड थोड़ा शो कर ले। अच्छा देखो, एनोवा तो इजी है, वन डिपेंडेंट एंड वन इंडिपेंडेंट, ठीक है। फिर एनोवा के बाद है, एनोवा तो इजी है, वन इंडिपेंडेंट वन डिपेंडेंट या वन डिपेंडेंट वन इंडिपेंडेंट। मिनोवा जो है फिर उसमें वन इंडिपेंडेंट एंड टू डिपेंडेंट, ठीक है। जिस तरह मैंने आप लोगों को कहा कि डिसिप्लिन को अगर हम टाइट करें, एग्जाम्पल से आप लोग समझो तो बेहतर समझोगे। इंडिपेंडेंट मतलब यही है कि फॉर एग्जाम्पल डिसिप्लिन को हमने टाइट किया तो उसकी वजह से तीन चार वेरिएबल जो थे, तीन चार डिपेंडेंट वेरिएबल जो थे वो ठीक हो गए, क्लास की डिसिप्लिन ठीक हो गई, स्टूडेंट की लर्निंग इम्प्रूव हो गई, स्टूडेंट की पंक्चुअलिटी भी ठीक हो गई, ठीक है। लेकिन यहाँ पर हमने सिर्फ दो को स्टडी करने हैं, अगर ज्यादा जाएंगे तो फिर वो मेनकोवा में आएगा, वो आगे आ रहा है लास्ट में, ठीक है। अच्छा, एनकोवा जो है इसमें एक इंडिपेंडेंट और एक डिपेंडेंट वेरिएबल होगा, लेकिन बीच में देखो कोआ, सी ओ का वर्ड जब आए तो मतलब ये कोवेरिएट, कोवेरिएट वेरिएबल वो वेरिएबल होता है जो कि डायरेक्टली किसी भी वेरिएबल को असरअंदाज करता है। जिस तरह मैंने आप लोगों को एग्जाम्पल दिया कि अगर हम स्टूडेंट से ये कहे, स्टूडेंट को ये देखना चाहते हैं कि अगर जिन स्टूडेंट को हम होमवर्क देते हैं तो उसकी लर्निंग कैसे होती है और जिनको नहीं देते उसकी लर्निंग कैसे होती है, तो बाद में हमें पता चला कि वो स्टूडेंट जिन्होंने होमवर्क नहीं भी किया हो वो इंटेलिजेंट थे। तो हमें पता चला कि कुछ और फैक्टर है होमवर्क के अलावा जो इसे असरअंदाज कर रहा है, जिस तरह ट्यूशन भी हो सकता है, जिस तरह वो खुद भी मतलब इस तरह की जो मेंटेलिटी है वो भी तेज हो सकती है, नेचुरली इंटेलिजेंट हो सकता है। तो ये कोवेरिएंट इंडिपेंडेंट है जो कि डायरेक्टली इफेक्ट कर रहा है उसकी डिपेंडेंट वेरिएबल को। समझ लग गई? जी सर, ओके जी, ओके, यू वेलकम। अच्छा, मेनकोवा जो है मल्टी वेरिएट एनालिसिस ऑफ कोवेरियंस, दिस इज द हाईएस्ट इन स्कोप एंड दिस इज वेरी डिफिकल्ट, ठीक है। सबसे ज्यादा जो डिफिकल्ट है वो है मेनकोवा। देखो डायग्राम आप लोग पहले समझो, मेनकोवा में क्या है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल जो है एक तो फैक्टर फॉर्म में है, फैक्टर मीन एक ग्रुप फॉर्म में है, बहुत से इंडिपेंडेंट वेरिएबल है जो कि रिस्पांस दे रहे हैं डिपेंडेंट वेरिएबल को, ठीक है। तो अभी देखो एक इंडिपेंडेंट वेरिएबल दूसरे डिपेंडेंट वेरिएबल को भी असरअंदाज कर रहा है और स्टिल वही फैक्टर जो है वो दूसरे इंडिपेंडेंट वेरिएबल मतलब इंटरकनेक्टेड है, एक पीछीदा सी केस है जो कि बिल्कुल ही मतलब एक जो फैक्टर है डिपेंडेंट और जो इंडिपेंडेंट है सारे एक दूसरे पे क्या कर रहे हैं, असरअंदाज हो रहे हैं। देखो आप लोग, फर्स्ट जो डिपेंडेंट वेरिएबल है उस पे भी असरअंदाज हो रहा है इंडिपेंडेंट वेरिएबल, और सेकंड जो डिपेंडेंट वेरिएबल है उसको भी असरअंदाज कर रहा है फर्स्ट इंडिपेंडेंट वेरिएबल, और सेकंड इंडिपेंडेंट वेरिएबल जो है
जिसको हम क्विरियड भी कह सकते हैं, ये अगेन ये भी फर्स्ट ही इंडिपेंडेंट वेरिएबल या डिपेंडेंट वेरिएबल को असरअंदाज कर रहा है और दूसरे डिपेंडेंट वेरिएबल को भी असरअंदाज कर रहा है। तो दिस इज द हाईएस्ट इन स्कोप एंड दिस इज द मोस्ट डिफिकल्ट, ठीक है, बहुत ही ज्यादा डिफिकल्ट है, ठीक है। एज सच हम इतने स्टेटिस्टिशियन तो नहीं है, लेकिन आप लोगों ने जस्ट इतना ही याद करना है कि मेन कोआ कहाँ पर यूज होता है, एनोआ कहाँ पर यूज होता है, और मेन कोआ किसी चीज की एब्रिवेशन है, मेन कोआ, अच्छा, मेन कोआ एनोआ, एन कोआ एंड मेन कोआ, ये सारी चीजें स्टेटिस्टिक में यूज होती है, ठीक है, स्टेटिस्टिक में यूज होती है। तो इसीलिए ये मैंने आप लोगों को यहाँ पर थोड़ी सी यहाँ पर एक टच दी है, और ये चीजें काफी डिफिकल्ट है, लेकिन स्टिल आप लोगों ने जस्ट इतना अंडरस्टैंड करना है कि पेपर के लेवल तक या इंटरव्यू के लेवल तक, ठीक है। अच्छा जी, किसी को कोई कंफ्यूजन तो नहीं है? ओके जी, टूल्स ऑफ डेटा कलेक्शन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये टूल्स ऑफ डेटा कलेक्शन जो है, एक तो हम प्राइमरी डेटा के लिए यूज करते हैं और एक हम सेकेंडरी डेटा के लिए यूज करते हैं, ठीक है। तो प्राइमरी डेटा के लिए यूज करते हैं हम स्पेसिफिकली, आज हम वो पढ़ेंगे, और सेकेंडरी डेटा के लिए हमारे पास जो पब्लिश वर्क होता है वो ही ज्यादातर यूज होता है, तो उसके पढ़ने की जरूरत नहीं है। जिस तरह बुक्स है, जिस तरह हमारे पास ऑलरेडी अवेलेबल आर्टिकल्स है, जिस तरह हमारे पास न्यूज़पेपर होते हैं, या जिस तरह हमारे पास और अवेलेबल चीजें जिस तरह होती है कि आप लोग जाके रिपोर्ट्स होते हैं, सेंसिस रिपोर्ट्स होते हैं, आप लोग जाके उनसे डायरेक्ट डेटा लेते हो, इट मीन कि दिस इज द सेकेंडरी सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन। यहाँ पर हमने जो प्राइमरी सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है उसको स्टडी करना है, ठीक है। अच्छा, टूल्स ऑफ डेटा कलेक्शन क्या है? द टर्म डेटा कलेक्टिंग टूल्स रिफर टू द टूल्स डिवाइसेस यूज टू गेदर डेटा। डेटा गेदर करने के लिए जो हम टूल और डिवाइसेस यूज करते हैं उसको हम क्या कहते हैं? डेटा कलेक्शन टूल्स कहते हैं। फर्स्ट जो हमारे पास यूज होता है ज्यादातर वो सर्वेज एंड क्वेश्चनियर्स है, ठीक है। सर्वेज क्या है और क्वेश्चनियर्स क्या है? स्पेसिफिकली किसी जगह पर जाके हम पर्सनली या थ्रू टेलीफोन और थ्रू ईमेल कोई भी क्वेश्चन का एक मजमुआ होता है उसको हम सेंड करते हैं, और वही बंदा जो हमारा रिस्पॉन्डेंट होता है उसको स्पेसिफिक टाइम में फिल करके हमें रिटर्न करता है, और फिर हम उसकी एनालिसिस करते हैं, इसको हम क्वेश्चन ईयर कहते हैं, ठीक है। अच्छा, सर्वेज एंड क्वेश्चन ईयर, रिसर्चर डिजाइन स्ट्रक्चर्ड क्वेश्चन ईयर आर सर्वे टू कलेक्ट डेटा फ्रॉम इंडिविजुअल आर ग्रुप्स, ठीक है। स्ट्रक्चर का वर्ड यूज हुआ है, स्ट्रक्चर मीन के प्रोग्राम हाईली प्लान्ड होगा, ठीक है, मतलब जितने भी क्वेश्चन होंगे तो उसमें ओपन एंडेड क्वेश्चन नहीं होंगे, जस्ट क्लोज एंडेड क्वेश्चन होंगे। कि फॉर एग्जांपल अगर आप उसे ये कहो कि आपको कौन सा टीचर पसंद है, आया कंस्ट्रक्टिविस्ट टीचर पसंद है, आपको लेक्चर मेथड वाला टीचर जो है वो पसंद है, या कोई डिमॉन्स्ट्रेशन टाइप का टीचर जो है वो पसंद है, तो उन्होंने जस्ट एक को ही सेलेक्ट करना है, दिस इज हाईली स्ट्रक्चर्ड क्वेश्चन ईयर, ठीक है। तो सर, रिसर्च क्या इसमें करता है? प्रोग्राम प्रोग्राम क्वेश्चन ये होते हैं ना, प्रोग्राम जी, प्रोग्राम क्वेश्चन ईयर भी यूज कर सकते हैं, सच कोई इसमें वो रेस्ट्रिक्शन नहीं है। प्रोग्राम क्वेश्चन ईयर वही होती है जिसके लिए हम कंप्यूटर मतलब यूज करते हैं ना, कंप्यूटर के जरिए, इसी तरह ही है ना सिराज साहब? नहीं सर, ये तो अलग है ना, ये कंप्यूटर के लैंग्वेज में की बात मैं बात नहीं कर रहा, मैं इंग्लिश की बात कर रहा हूँ कि मतलब जिसमें क्लोज इंडेड किस्म के क्वेश्चन होते हैं। आपने सही फरमाया सर, वही बात मैं जी, कर ये रहा था प्रोग्राम सिंपली। प्रोग्राम प्रोग्राम का और जहाँ पर आता है, तो मैं आप लोग को क्लियर कर लूँ, इंशाल्लाह आगे हम पढ़ेंगे स्किनर की, स्किनर की जिन्होंने वो दी थी ना, ऑपरेंट हाँ, ओपन कंडीशन ऑपरेंड कंडीशनिंग थी, और लेकिन इसका एक CAI कंप्यूटर असिस्टेंट इंस्ट्रक्शन जिन्होंने दी इंटरमीडिएट, थी हाँ उसमें बिल्कुल सही। प्रोग्राम लर्निंग है, तो इंशाल्लाह आगे वो पढ़ेंगे, तो शायद मैं उसी को ही एड्रेस कर रहा था, क्योंकि वो उसमें इस तरह होती है ना कि आपने कोई क्वेश्चन ईयर या कोई क्वेश्चन आपने सॉल्व करना होता है कंप्यूटर के जरिए, तो इंशाल्लाह आगे वो हम पढ़ेंगे, ठीक है। जी सर, इसमें स्ट्रक्चर इंटरव्यू है और अनस्ट्रक्चर इंटरव्यू है, वो भी आगे आ रहे हैं सर, तो उसमें जी हम जी ये जी अनस्ट्रक्चर भी हो सकता है, करेंगे। इसमें अनस्ट्रक्चर भी हो सकता है, लेकिन वो इंटरव्यू में आता है, ये क्वेश्चन ईयर में नहीं आता, हम तो क्वेश्चन ईयर पढ़े अभी। ठीक है सर, करियां करा, थैंक यू। ओके जी, ओके। रिसर्चर डिजाइन स्ट्रक्चर क्वेश्चन ईयर आर सर्वे टू कलेक्ट डेटा फ्रॉम इंडिविजुअल्स आर ग्रुप्स, दीज कैन बी कंडक्टेड थ्रू फेस टू फेस इंटरव्यूज, मतलब फेस टू फेस इंटरव्यू में जाके आपने क्वेश्चन ईयर ही फिल करनी है, ऐसा ना हो कि आप इसको इंटरव्यू के साथ मिक्स करो, ठीक है। ये क्वेश्चन ईयर है, मतलब बिल्कुल स्ट्रक्चर फॉर्म में क्वेश्चन होते हैं, आपने उनसे डेटा लेना होता है, उसकी यहाँ पर कमेंट और जो आर्गूमेंट होते हैं, सब्जेक्टिविटी जो होती है वो यहाँ पर नहीं चलेगी, क्योंकि आपने एक स्ट्रक्चर चीज बनाया है। फॉर एग्जाम्पल आपने उसे कहा कि स्मोकिंग के बारे में आपका क्या ख्याल है, कि ये अच्छी है या बुरी है, ठीक है।
और नीचे लिख लिया कि अच्छी है, और ऑप्शन दे दिया दूसरा कि बुरा, बुरी है, बुरी आदत है। ठीक है, अभी आपने दो ही वो दे दिए, उसके जहन में कोई तीसरा पॉइंट आता है, लेकिन वो नहीं लग सकता, उसके हाथ बांधे हुए हैं क्योंकि वो रिस्ट्रिक्टेड है। तो मीन के यहाँ पर ऑब्जेक्टिव टेस्ट और ऑब्जेक्टिव तरीका यूज होता है, सब्जेक्टिव हम यूज नहीं कर सकते। ठीक है, वो जो होता है फिर वो उसको ओपिनियनियर कहते हैं, जो बंदा फिर उसमें अपना ओपिनियन डालता है तो उसको हम ओपिनियनियर कह सकते हैं। ठीक है, दिस कैन बी कंडक्टेड थ्रू फेस टू फेस इंटरव्यूज, टेलीफोन कॉल्स, ईमेल, मेल्स आर ऑनलाइन प्लेटफॉर्म, किसी भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आप थ्रू व्हाट्सएप, थ्रू एनी एनी सोर्स। ठीक है, अच्छा, इंटरव्यूज जो है, इंटरव्यूज इन्वॉल्व डायरेक्ट इंटरेक्शन बिटवीन द रिसर्चर एंड द रिस्पोंडेंट। यहाँ पर डायरेक्ट इंटरेक्शन का लफ्ज यूज हुआ है। डायरेक्ट इंटरेक्शन मीन कि ये इंटरेक्शन थ्रू टेलीफोन भी हो सकता है, ये इंटरेक्शन थ्रू मेल भी हो सकता है। ठीक है, आगे हम पढ़ेंगे सिंक्रोनस एंड एसिंक्रोनस कम्युनिकेशन। तो इंशाल्लाह सिंक्रोनस और एसिंक्रोनस कम्युनिकेशन जब पढ़ेंगे तो इंटरव्यू में ज्यादातर जो है हम सिंक्रोनस कम्युनिकेशन यूज करता है करते हैं, जिसमें ऑन द स्पॉट आपको जवाब मिल जाती है उसको हम सिंक्रोनस कहते हैं, और जिसमें थोड़ा टाइम लगता है, कोई चीज आप भेजते हो बंदा बाद में खुलता है और फिर आपको रिस्पॉन्स करता है, तो उसको एसिंक्रोनस कहते हैं। ठीक है, इंशाल्लाह आगे ये भी आएंगे। तो इंटरव्यू जो है, इंटरव्यूज इन्वॉल्व डायरेक्ट इंटरेक्शन बिटवीन द रिसर्चर एंड रिस्पोंडेंट, दे कैन बी कंडक्टेड इन पर्सन, ओवर द फोन, और थ्रू वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग। इंटरव्यूज कैन बी स्ट्रक्चर विद प्री डिफाइंड क्वेश्चन। ठीक है, स्ट्रक्चर जिस तरह से राज साहब आपने कहा अभी, तो स्ट्रक्चर भी हो सकता है, सेमी स्ट्रक्चर भी हो सकता है, अलाउंग फ्लेक्सिबिलिटी, थोड़ी सी फ्लेक्सिबिलिटी इसमें होती है, और अनस्ट्रक्चर, मोर कन्वर्सेशनल। मतलब ये है कि जो भी बंदा आपको डेटा देता है आपने जस्ट वही चीज लिखनी है, दिस इज कॉल्ड मोर कंट्रोवर्शियल। ठीक है, अच्छा कन्वर्सेशनल सॉरी, और अनस्ट्रक्चर जो होता है उसमें थोड़ी सी फ्लेक्सिबिलिटी होती है, एज सच सॉरी ये सेमी स्ट्रक्चर में, इसमें थोड़ी सी फ्लेक्सिबिलिटी होती है, ऐसे इतनी फ्लेक्सिबिलिटी नहीं होती। ठीक है, अच्छा यहाँ तक क्लियर है, कोई कंफ्यूजन तो नहीं है? सर, यहाँ पर ये जो इंटरव्यू के हवाले से स्ट्रक्चरल और अनस्ट्रक्चरल इंटरव्यू है ना, इसमें क्लोज इंडिड और ओपन इंडिड ये दो वर्ड्स अक्सर यूज होते हैं। हाँ, यही बात यहाँ भी हो रही है। ओपन एंडेड जो है, जी जिसमें आप बिल्कुल अपना आर्गुमेंट और अपने कमेंट्स दे सकते हो। जी बिल्कुल सर। अच्छा, कोई और कोई नो क्वेश्चन तो नहीं करना चाहता? किसी और का कोई क्वेश्चन सर। है? ओके जी, ओके खिजरान भाई, नेक्स्ट। अच्छा जी, थर्ड जो हमारे पास है प्राइमरी सोर्स ऑफ डेटा कलेक्शन का। अच्छा, कैमरा ऑफ रखिएगा प्लीज, कैमरा ऑफ रखिएगा खिजरान भाई थोड़ा। ओके जी, ओके। अच्छा, ऑब्जर्वेशन जो है, ऑब्जर्वेशन स्पेसिफिकली हमारे पास वाचिंग समथिंग केयरफुली थ्रू द यूज ऑफ योर फाइव सेंसेस। ठीक है, ऑब्जर्वेशन की डिफिनेशन यही है, वाचिंग समथिंग थ्रू द यूज ऑफ योर फाइव सेंसेस डायरेक्टली। ठीक है, जब आप अपने फाइव सेंसेस को यूज करते हो तो उसको हम ऑब्जर्वेशन कहते हैं। रिसर्चर ऑब्जर्व एंड रिकॉर्ड बिहेवियर, एक्शंस आर इवेंट्स इन देयर नेचुरल सिटी। ठीक है, छोटे छोटे क्वेश्चन इसमें है। बिहेवियर क्या होता है? बिहेवियर इज एनी इंटेंशनल एक्ट ऑफ अ पर्सन। किसी भी बंदे का जो इंटेंशनल एक्ट होता है उसको हम बिहेवियर कहते हैं। एक्शन, एक्शन क्या होता है? एक्शन स्पेसिफिकली बिकॉज ऑफ द परसेप्शन। परसेप्शन क्या है? परसेप्शन स्पेसिफिकली इट इज द प्रैक्टिकल फॉर्म ऑफ सेंसेशन। ठीक है, सेंसेशन मीन के जब आप फाइव जो आपके सेंसेस है, जो आपके फाइव सेंसेस है, इससे जो आप आपकी जो स्टिमुलस आपको मिलती है, ठीक है, तो आप इसको जब प्रैक्टिकल फॉर्म देते हो तो परसेप्शन में फिर वो चेंज हो जाता है, और जब उसको प्रैक्टिकल फॉर्म देते हो तो एक्शन में चेंज हो जाता है। इंशाल्लाह ये हम पढ़ेंगे स्ट्रक्चरलिज्म में। विलियम वॉन्ट जो था उन्होंने, और उसके साथ एक दूसरा भी बंदा था, मैं नाम भूल गया, उन्होंने स्पेसिफिकली इसी ही चीज पे काम की थी कि हम बिहेवियर को किस तरह तोड़ सकते हैं। ठीक है, तो उस पर बहुत से फिर वो लगे कि आप बिहेवियर को किस तरह तोड़ोगे, तो उन्होंने कुछ चीजें दी थी कि आइडियाज से हमारे जो है वो पिक्चर्स बनते हैं, और फीलिंग से हमारे पास, उन्होंने कुछ और चीजें दी थी कि वो बनते हैं, और परसेप्शन से हमारे पास क्या बनते हैं स्पेसिफिकली, वो
सॉरी सेंसेशन से हमारे पास परसेप्शन बनते हैं, ठीक है। अच्छा तो यहाँ पर क्या कह रहा है, रिसर्चर ऑब्जर्व द रिकॉर्ड बिहेवियर एक्शन आर इवेंट एंड देयर नेचुरल सिटिंग। नेचुरल सिटिंग यहाँ पर जरूरी है, ठीक है। ऑब्जर्वेशन आप लोग जब भी करोगे तो नेचुरल सिटिंग करोगे। नेचुरल सिटिंग का वर्ड आप लोगों को एक और जगह पर भी मिलेगा जिसको हम इथनोग्राफी कहते हैं। इथनोग्राफी मीन किसी भी बंदे या किसी भी सोसाइटी का कल्चर स्टडी करना, तो वहां पर भी आपने नेचुरल सिटिंग का वर्ड यूज करना है। दिस मेथड इज यूजफुल फॉर गैदरिंग डेटा ऑफ ह्यूमन ऑन ह्यूमन बिहेवियर इंटरेक्शंस आर बिना बिना विदाउट डायरेक्ट इंटरवेंशन। आपने डायरेक्ट इंटरवेंशन नहीं करना वहां पर, आपने जस्ट ऑब्जर्व करना है, ठीक है। ये ऑब्जर्वेशन। अच्छा एक्सपेरिमेंट्स, एक्सपेरिमेंट्स डायरेक्ट आप लोग ऑब्जर्व करते हो और या प्रैक्टिकली काम करके उनसे डेटा कलेक्ट करते हो, ठीक है। अच्छा एक्सपेरिमेंटल स्टडीज इन्वॉल्व द मैनिपुलेशन ऑफ वेरिएबल्स टू ऑब्जर्व देयर इम्पैक्ट ऑन द आउटकम। मैंने आप लोग को कहा था कि चूंकि एक्सपेरिमेंटल रिसर्च में हम मैनिपुलेशन करते हैं, उसमें एक्सपेरिमेंट होता है, उसमें कंट्रोल एनवायरनमेंट होता है, ठीक है। तो दैट्स व्हाई एक्सपेरिमेंट जो है उसमें मैनिपुलेशन होगी, जो वेरिएबल्स होंगे उसके, और आप क्या करोगे उसको डायरेक्ट ऑब्जर्व करोगे। रिसर्चर कंट्रोल द कंडीशंस एंड कलेक्ट डेटा टू ड्रॉ कंक्लूजन अबाउट काज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप। कंट्रोल एनवायरनमेंट होगा, रेंडमाइजेशन होगी यहाँ पर, और मैनिपुलेशन होगी, और जो डेटा जो जो काज एंड इफेक्ट आ रहा है उसको ऑब्जर्व किया जाएगा और डेटा लिया जाएगा, ठीक है। फिर जो हमारे पास है वो फोकस ग्रुप्स, ठीक है। फोकस ग्रुप्स डिस्कशन भी हम इसको कह सकते हैं, FGEDs। फोकस ग्रुप में एक छोटा सा ग्रुप होता है, एक फैसिलिटेटर होता है और इसमें एक ऑब्जर्वर होता है। मैंने पहले भी आप लोगों को कहा था, हम एक एक ही इशू को लिख के कोई बोर्ड पे या एज सच हम उनको ओरली बता देते हैं कि यही इशू है, यही इसी एक इशू पे आप लोगों ने बात करनी है। तो जितने भी बंदे होते हैं, 12 12 तक हम ले सकते हैं फोकस ग्रुप डिस्कशन में, 12 तक बंदे हैं, हमने एक टॉपिक और एक इशू पे बात करनी है, तो वो लोग ब्रेन स्टॉर्मिंग करते हैं। ब्रेन स्टॉर्मिंग चला के हम पढ़ेंगे कि जितने भी आइडियाज हैं वो अपने जहन से निकाल के फेंक देते हैं कि ये मेरी आइडिया है, कोई दूसरा कहता है कि मेरी ये आइडिया है, कोई तीसरा कहता है कि मेरी ये आइडिया है। तो किसी भी स्पेसिफिक टॉपिक या इशू के बारे में जो फोकस हम करते हैं और उस पे जो उनके आइडियाज होते हैं, इसको हम फोकस ग्रुप्स कहते हैं, ठीक है। तो जो ऑब्जर्वर होगा वो ऑब्जर्व करेगा जो पीछे, और वो नोट टेकिंग भी करेगा, साथ साथ में नोट टेकिंग भी करेगा और ऑब्जर्व भी करेगा। और जो फैसिलिटेटर होगा वो बात निकलवाने की कोशिश करेगा ग्रुप से, ठीक है। इंशाल्लाह इसको हम उसमें भी पढ़ेंगे माइक्रो टीचिंग में, कि माइक्रो टीचिंग जिस तरह होती है, जो टेक्निक है, मेरे ख्याल में किसने दिया था, 1961 में स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में डी डब्ल्यू इलन ने दिया था मेरे ख्याल में, ड्वाइट डी इलन, ठीक है। उसमें भी हम इंशाल्लाह हम इसको पढ़ेंगे। अच्छा सेंट्रल टेंडेंसी, ये भी इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। अच्छा सेंट्रल टेंडेंसी जो है, एक है सेंट्रल टेंडेंसी और एक है डिस्पर्शन, ठीक है। ये दोनों अलग अलग चीज है, इंशाल्लाह अगर मुझे मौका मिला तो इस पे भी मैं थोड़ा बात करूंगा, लेकिन मेरा यही ख्याल है कि कल जो है हम लास्ट ही लेक्चर रख ले ये रिसर्च के लिए, और उसके बाद एक छुट्टी कर ले, और छुट्टी के बाद अगेन हम इंशाल्लाह मैनेजमेंट एंड लॉ का जो चैप्टर है उस पे जाए। तो क्या ख्याल है स्टूडेंट्स इसी बारे में? ये सो ठीक जी है। जी जी सर, साइकोलॉजी साइकोलॉजी का आप कह रहे थे, साइकोलॉजी के बारे में क्या ख्याल है अगर उसको खत्म करके फिर नहीं, मैनेजमेंट? साइकोलॉजी तो ठीक है, लेकिन इस तरह है कि ये मैनेजमेंट बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इस तरह उसमें होता है कि ये जो जितने भी क्वेश्चन है ना आगे आ रहे हैं इंटरव्यूज, तो आप लोग के सर लिए स्पेसिफिक वो बहुत ज्यादा और इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग कहते हो कि सर जी जी मैं भी यही सोच रहा था कि साइकोलॉजी को खत्म करके ना फिर मैनेजमेंट की तरफ आगे बढ़ते हैं, और फिर ताकि हमारा जो हमारे पास जो नॉलेज हो बिल्कुल फ्रेश हो, जब हमारा इंटरव्यू करीब आ जाए कि दोबारा उसको पढ़ने की जरूरत पेश ना हो, तो साथ साथ अच्छा ये ये बात स्टडी भी हो जाए क्लासेस। तो है, लेकिन इस तरह है सिराज भाई के ये जो मैनेजमेंट है ना वो चैप्टर थोड़ा लेंथी है, उसमें चीजें बहुत ज्यादा है। उसमें हम मतलब सारे जितने भी रूल्स है और जितने भी रेगुलेशन है सारी चीजें हम कवर करेंगे, तो वो टाइम लेगा, वो टाइम कंज्यूमिंग है। एज सच आप लोग की मर्जी, लेकिन साइकोलॉजी इस तरह है कि अगर हम इसको बाद में रख ले और पहले हम मैनेजमेंट रख ले तो मेरे ख्याल में थोड़ा बेहतर होगा। बस ठीक है अच्छा सर, मैं ऐसे ही कर पूल लेते हैं। पूल बना के शेयर भी सर कर लूंगा। इसके जी सर, सर ये रिसर्च के जो इम्पोर्टेंट सारे जो टॉपिक्स जरूरी करने हैं ना सर, वो भी आप शेयर कर देंगे? ठीक है वो तो मैं शेयर करता दूंगा, साथ साथ में आप प्रिपेयर्ड नहीं हो? सर वो साथ साथ करते हैं ना, मैं कह रही थी कि आप एक लिस्ट अगर पूरी हमें दे देना तो हमारे पास ठीक भी मौजूद होती है सारे टॉपिक।
ठीक है, मैं सारे जितने रिमोट से एक पीडीएफ फाइल बना कर तो शेयर भी करूंगा, और ऐसा नहीं कि जितने भी मैं ये लेक्चर रिकॉर्ड करता हूँ ये तो मेरे यूट्यूब चैनल पे अवेलेबल है, आप किसी भी टाइम। अच्छा, सेंट्रल टेंडेंसी को थोड़ा पढ़ते हैं। अ मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी आल्सो रिफर टू एज मेजर ऑफ सेंटर आर सेंट्रल लोकेशन। ठीक है, सेंटर को या सेंट्रल लोकेशन को जब पढ़ते हैं, अच्छा अपने माइक थोड़ा ऑफ रखिएगा, क्योंकि यहाँ पर थोड़ी हो रही है, गाड़ी थोड़ा प्रॉब्लम होगा। ठीक है, अच्छा, अ मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी आल्सो रिफर टू एज मेजर ऑफ सेंटर आर सेंट्रल लोकेशन। हमने सेंटर और सेंट्रल लोकेशन को जब हमने स्टडी करना होता है तो उसको हम सेंट्रल टेंडेंसी कहते हैं। एज अ समरी मेजर दैट अटेम्प्ट टू डिस्क्राइब अ होल सेट ऑफ डेटा विद अ सिंगल वैल्यू दैट रिप्रेजेंट्स द मिडल और सेंटर ऑफ इट्स डिस्ट्रीब्यूशन। क्या हमने मिडल या सेंटर को हमने देखना है। ठीक है, सेंट्रल टेंडेंसी में स्पेसिफिकली तीन चीजें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसमें हम मीन, मीडियन और मोड कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट कर लीजिएगा। अच्छा, मीन क्या है? मीन तो सिंपल है। अच्छा, मीन इज द एवरेज ऑफ द गिवन नंबर्स एंड इट्स कैलकुलेटेड बाय डिवाइडिंग द सम ऑफ गिवन नंबर्स बाय द टोटल नंबर ऑफ टोटल नंबर ऑफ नंबर्स। देखो हमने क्या लिखा है, लिखा है एक्स बार यूज बार मीन। ठीक है, इक्वल टू समेशन एक्स डिवाइडेड बाय एन। समेशन एक्स मीन के फॉर एग्जांपल आपके पास 6 है, ठीक है, तो सबकी एडिशन करके 6 नंबर है फॉर एग्जाम्पल, तो सबकी एडिशन करके आप क्या करते हो, एन की जगह आप नंबर लिखते हो। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर ऊपर लिखा गया है ना 2, 4, 6, 8 एंड 10, तो 1, 2, 3, 4, 5 पांच है। ठीक है, पांच को आपने एन की जगह लिखना है, और ऊपर फॉर एग्जाम्पल 2 + 4 इज इक्वल टू 6 एंड 6, 12 + 8 तो 20 + 10 ये 30 आ गया, तो 30 / 5 तो इससे क्या आएगा, पाई भी आएगा, तो ये हमारा क्या हो गया, मीन हो गया, ये तो इजी है। अच्छा, नेक्स्ट कर लीजिएगा। इसमें किसी को कंफ्यूजन तो नहीं है? अच्छा, मीडियन जो है, मीडियन स्पेसिफिकली मिडल पॉइंट को कहते हैं। ठीक है, जो हमारे पास डेटा होता है उसका जो मिडल पॉइंट होता है उसको हम मीडियन कहते हैं। देखो MED से आप इस तरह याद कर लो कि मिडल और मीडियन। ठीक है, तो जो मीडियन है इसमें हमारे पास क्या होगा, जो मिडल वैल्यू होगी, हमने पहले डेटा को ऑर्गेनाइज करना होता है एसेंडिंग और डिसेंडिंग फॉर्म में। जब डेटा एसेंडिंग और डिसेंडिंग फॉर्म में आ जाता है तो फिर जो सेंट्रल वैल्यू होता है वही इसका मीन मीडियन होता है। ठीक है, अच्छा, मीडियन इज द सेंट्रल वैल्यू ऑफ द डेटा सेट व्हेन दे आर अरेंज्ड इन एन ऑर्डर। ठीक है, ऑर्डर में आप लोगों ने मस्ट इसको अरेंज करना है, अदरवाइज आप लोग जो रिजल्ट आएगा वो गलत आएगा। फॉर एग्जाम्पल द मीडियन ऑफ 3, 7, 1, 4, 8, 10, 12 ये कुछ नंबर्स है, अरेंज द डेटा सेट इन असेंडिंग ऑर्डर, असेंडिंग ऑर्डर में भी और डिसेंडिंग ऑर्डर में भी, दोनों में आप लोग कर सकते हो। ठीक है, अच्छा, 1, 2, 3, 4, 7, 8, 10 इन्होंने असेंडिंग ऑर्डर में इसको क्या किया, अरेंज किया। मीडियन देखो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 टोटल 7 नंबर है, मतलब ऑड नंबर है, तो 3 एक साइड पे चले गए फर्स्ट 3 और लास्ट 3 दूसरे साइड पे चले गए, और बीच में जो बिचारा रह गया वो 4 था। ठीक है, तो ये जो 4 बिचारा है ये क्या है, ये मीडियन है इसका। ठीक है, तो 1, 2, 3, 4 इसका मीडियन हो गया। लेकिन इन केस अगर आप लोग कैसे के पास ऐसा एक केस आ जाए कि जो जिसमें इवन नंबर हो, फॉर एग्जाम्पल 1, 2, 3, 4, 7, 8, 10 और आगे लिखे, तो फिर आप लोगों ने क्या करना होगा, आप लोगों ने जो सेंट्रल 2 होते हैं वैल्यूज उनको प्लस करके 2 पे डिवाइड करनी होती है। बात समझ आ रही है यहाँ पर मीडियन में? अच्छा, मीडियन मीडियन, अच्छा ओके, मीडियन में मैंने आप लोगों को कहा कि फॉर एग्जांपल अगर इवन नंबर हो, अगर यहाँ पर देखो 1, 2, 3, 4, 7, 6, 10 ये कितने नंबर है, 7 नंबर है। ठीक है, तो 4 इसका मिडल बनता है। लेकिन अगर यहाँ पर 8 नंबर होते हैं 7 की जगह, तो फिर मिडल कौन सा होता, मिडल तो यहाँ पर फिर नहीं बन सकता, क्योंकि 4 फिर एक तरफ और 4 दूसरी तरफ, तो आपने फिर मिडल के जो 2 वैल्यू होते हैं उसको ऐड करके 2 पे डिवाइड करना होता है, तो यही आपका फिर मीडियन बन जाता है। ठीक है, दूसरा एग्जाम्पल है, फाइंड द मीडियन ऑफ द फॉलोइंग
417 जितने भी वैल्यूज दी गई है 429, ठीक है। सॉल्यूशन क्या है, व्हेन वी पुट दो दिस नंबर इन ऑर्डर वी हैव, ठीक है, प्रॉपर एक ऑर्डर में इन्होंने लिखा है, असेंडिंग ऑर्डर में, देयर आर 15 नंबर्स, ठीक है, और मेडल इज द 8th नंबर, ठीक है, 15 नंबर्स है और मेडल जो है वो 8वां नंबर है, द मीडियन वैल्यू ऑफ दिस सीट ऑफ नंबर इज 24, ये भी इजी है एज सच, लेकिन इसमें थोड़ी कंफ्यूजन की बात यही है कि अगर इवन नंबर आपको दिया जाए तो आपने मिडल के जो दो वैल्यू होते हैं उसको ऐड करके 2 पे डिवाइड करना होता है सेम, ठीक है। अच्छा नेक्स्ट कर लीजिएगा। अच्छा मोड जो है, मोड स्पेसिफिकली हम मोस्ट रिपीटेड वैल्यू को कहते हैं कि किसी भी सीट में जो मोस्ट रिपीटेड वैल्यू है उसको हम मोड कहते हैं, ठीक है। इस तरह यहाँ पर लिखा गया है कि द मोड इज स्टेटिस्ट इन द मोड एंड स्टेटिस्टिक रिपर टू अ नंबर इन अ सेट ऑफ नंबर्स दैट अपीयर द मोस्ट ऑफन, फॉर एग्जांपल इफ अ सेट ऑफ नंबर कंटेन द फॉलोइंग डिजिट, देखो ये नंबर लग के लिखे है 1135667777, तो मोस्ट रिपीटेड इसमें 777 है, तो क्या है इसका मोड 777 है। लेकिन अगर एक ऐसा सिचुएशन हो कि जहां पर दो नंबर सेम ही मतलब रिपीटेशन पे आ रहे हो, ठीक है, जिस तरह 777 3 मरतबा रिपीट हुआ है और इसी तरह 666 और एक और 6 पे होता तो फिर क्या होता, तो फिर वो बायो मॉडल होता है। बायो मॉडल मीन के दोनों उसमें आ जाते हैं, 666 भी आ जाते हैं और 777 भी आ जाता है। अगर थ्री होते इसी तरह 5 5 5 6 6 6 7 7 7 तो फिर ट्राई मॉडल, अगर 3 से ज्यादा आ जाए तो फिर वो मल्टी मॉडल होता है, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है, किसी को कोई कंफ्यूजन तो नहीं है? क्लियर है सर, अच्छा मेरे ख्याल में जी। अच्छा रिकॉर्डिंग ऑफ कीजिएगा और टाइम जो है बहुत ही कम है, थोड़ा डिस्कशन कर लेते हैं, ठीक है, रिकॉर्डिंग ऑफ कर लीजिएगा हजरान भाई।